दोस्तों पहले इस इंस्टाग्राम की रील्स को देख लेते हैं, फिर इसके फनी कमेंट्स के मजे लेंगे। हाँ, और एक अपना कमेंट जरूर छोड़ के जाए। तू मुझको छोड़ जाएगी या आएगी पास मेरे, इसी बात का डर है मुझको कि हो ना जाए प्यार तुमसे मुझे, कर देगा बर्बाद। तो चलिए शुरू करते हैं। और क्या क्या देखना पड़ेगा यार, आखिर गलती कहाँ हो रही है, समझ रहे हो? भाई बर्बाद तो हम हैं, ये क्या देखना पड़ रहा है। बात तो सही है। दोस्तों नेक्स्ट पार्ट के लिए सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। धन्यवाद।